शुरू तुम पे फना है सूफियाना ये दास्तां। इस दिल की बस ये ख्वाहिश थी अपना बना लूं तुझको, ऐसा करम हुआ रब का तू मिल गई है मुझको। पाकिस्तानी टिकटॉकर हरीम शाह ने शौहर की जानिब से कैसीनो में जीती रकम सैलाब ज़दगान को अतिया करने का ऐलान करते हुए एक वीडियो भी शेयर की। मलेशिया में छुट्टियां मनाने के लिए गई हुई मारूफ टिकटॉकर हरीम शाह अपने शौहर के हमरा कैसीनो में बैठी हैं और कहती हैं कि उनके शौहर बिलाल ने मलेशिया के एक कैसीनो में 5000 मलेशियन रिंगिट जीते, जिस पर उन्होंने अपने शौहर बिलाल को मशवरा दिया कि वो ये रकम पाकिस्तानी सैलाब मुतासरीन को अतिया कर दें। 6000 5000 एंड ये फिर सारे सैलाब में देना फंड। माशाल्लाह, मतलब एक इंसान इतना जीता है तकरीबन पाकिस्तानी 25 लाख। जिसके जवाब में हरीम शाह के शौहर ने हामी भरते हुए कैसीनो की रकम सैलाब ज़दगान को देने के लिए रजामंदी का इजहार किया। लेकिन यहाँ ये बात भी काबिल जिक्र है कि वीडियो में हरीम शाह कहती हैं कि 5000 मलेशियन रिंगिट पाकिस्तानी 25 लाख रुपए के बराबर हैं, लेकिन हकीकत में ऐसा हरगिज नहीं, बल्कि ये 5000 मलेशियन रिंगिट पाकिस्तानी 2.5 लाख रुपए बनते हैं। वाज़ेह रहे कि मारूफ टिकटॉकर से मनी लॉन्ड्रिंग से मुताल्लिक विफाकी तहकीकाती एजेंसी तवील पूछगछ भी कर चुकी है और हरीम शाह का बयान भी रिकॉर्ड किया जा चुका है। उसी दौरान हरीम शाह ने मीडिया से गुफ्तगू में लंदन में अल्ताफ हुसैन से मुलाकात पर भी बात की और उनकी पाकिस्तान वापसी की हिमायत करते हुए हरीम शाह ने मजीद कहा कि मैं ज्यादा देर पाकिस्तान में नहीं रुक सकती, क्योंकि हर मिशन की तरह लंदन मिशन भी कामयाब रहा और अदालत की जानिब से जमानत का मिल जाना वकील की कामयाबी है। जाहिद मिर्जा, TNN न्यूज़, कराची।